दोस्तों, क्या आप जानते हैं कि अल्लाह ने बिल्ली को कब और क्यों पैदा किया था? तो जब नूह अलैहिस्सलाम ने हुक्म से तूफानों से बचने के लिए एक कश्ती बना रहे थे और जब आपने सब जानवरों को जोड़े कश्ती में सवार कर दिए और जब कश्ती पानी में सवार हुई तो उसमें चूहे भी थे। तो जब चूहों ने बच्चे पैदा करे तो कश्ती में बहुत से चूहे हो गए जो लकड़ी और खाने पीने के सामान खराब करने लगे थे। तो नूह अलैहिस्सलाम बहुत परेशान हो गए और अल्लाह से दुआ की। अल्लाह के हुक्म हुआ कि शेर के बदन पर हाथ फेरो। तो जब नूह अलैहिस्सलाम ने शेर के बदन पर हाथ फेरा तो शेर ने एक चीख मारी और शेर की नाक में से एक नर और एक मादा बिल्ली पैदा हो गई जिन्होंने चूहों को कम कर दिया और कश्ती को चूहों से महफूज कर दिया। कमेंट में सुबहान अल्लाह लिख देना।